आज जंगल की हवा में कुछ अजीब सी बात थी, जैसे फूलों का पाउडर पूरे रास्ते पर छिड़क गया हो। गोलू एलिफेंट, जो जंगल का सबसे बड़ा मगर सबसे नरम दिल दोस्त था, अपनी लंबी सूंड भर गलती से गोलू ने चमकीली येलो पॉलन वाली झाड़ी सूंघ ली और उसकी नाक में गुड़गुड़ी शुरू हो गई। तीतू मंकी पास बैठकर केले गिन रहा था और गोलू को अजीब नजर से देख रहा था। गोलू भाई, आपकी नाक गोलू जवाब देना चाहता था, मगर मुंह से सिर्फ अजीब आवाजें निकल रही थीं। यह गाना नहीं था, बल्कि एक जबरदस्त छेंच की तैयारी थी। गोलू की चीख से जंगल के सब परिंदे जाग गए। लगता है मेरी नाक में शरारती भूत बैठ गया है। छेंक रुकने का नाम ही नहीं रही थी और घास हवा में उड़ गई। लंबू जिराफ और हैप्पी हिप्पो घबराकर पास आ गए। गोलू भाई, आपकी नाक तो जेट इंजन बन गई है। इस बार छींक से पनी पावरों की तरह ऊपर आ गया। शुक्रिया गोलू भाई, बिन मौसम बारिश हो गई। गोलू को लगा शायद तीतू ने शरारत की है और दोस्ती में दूर आ गई। तीतू मदद के लिए जंगल के हाकिम उल्लू जी के पास गया। ठंडे शहद और सब्र से सब ठीक हो जाएगा। गोलू ने शहद चखा और फौरन बेहतर महसूस किया। दोस्त, मुझे गुस्से के बजाय सब्र से काम लेना चाहिए था। इस बार सिर्फ एक छोटा सा फूल हवा में उड़ गया और सब हंसने लगे। जंगल में फिर से हंसी और सुकून छा गया।